السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد علماء کرام بزرگوں دوستوں ساتھیوں خواتین اسلام و پیارے بچوں میں نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 185 پڑھی ہے اس مناسبت سے آج میرا ٹاپک ہے عنوان ہے رمضان کیسے گزارے آج جمعہ کا دن ہے 18 فروری 2022 الہدا فاؤنڈیشن کی جانب سے استقبال رمضان کی مناسبت سے یہ پروگرام چمرہ بازار دھاراوی اہل حدیث مسجد بمبئی کے اندر انعقاد کیا گیا ہے سب سے پہلے اللہ کی توفیق کے بعد اور اللہ کی شکر کے بعد اور احسان کے بعد میں آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں آنے کی دعوت دی اللہ مجھے حق بات کہنے خود عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے آمین آج جمعہ کا دن ہے وہ بھی مغرب کی نماز کے بعد اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا جمع ہونا قرآن و حدیث سے محبت کی دلیل ہے اللہ تعالیٰ اس محبت کو ہمارے دلوں میں اچھی طریقے سے پھوٹ پھوٹ کر بھر دے آمین میرا عنوان ہے رمضان کیسے گزارے الحمدللہ ہم اور آپ بہت جلد رمضان کے مہینے میں داخل ہونے والے ہیں اللہ سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ ہم سب کو رمضان میں زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی توفیق دے آمین ایک بات یاد رکھیے گا کچھ دن ایسے ہوتے ہیں جس کی بڑی اہمیت ہے جیسے 7 دنوں میں جمعہ کا دن ہفتے کے لیے عید کی طرح ہے یعنی جمعہ کے دن کی بڑی اہمیت ہے اور دوسرے معنی بھی جمعہ کے لیے بڑی اہمیت ہے کیوں کیونکہ اس دن خاص طور پہ روٹی اور بوٹی رمضان کی مناسبت سے تو ہے ہی لیکن جمعہ کی مناسبت سے بھی ہم اور آپ خاص آئٹم کھاتے ہیں الحمدللہ اللہ کا شکر ہے تو یہ ہفتے کے اعتبار سے جمعہ کے دن کی بڑی اہمیت ہے پھر اسی طریقے سے کچھ اور دنوں کی بڑی اہمیت ہے اسی طریقے سے کچھ مہینوں کی بڑی اہمیت ہے اس میں سے ایک مہینہ مہینوں کا سردار ہے اس مہینے کا نام کیا ہے رمضان کا مہینہ الحمدللہ رمضان کا مہینہ ہر معنی میں سردار ہے اب آپ ہی بتائیے سال بھر ہم اور آپ جو کھا نہیں پاتے ہیں رمضان کے مہینے میں چھوڑ نہیں پاتے ہیں الحمدللہ ہے نہیں الحمدللہ یعنی دوسرے دنوں میں کھا نہیں پاتے ہیں اور رمضان کے دنوں میں چھوڑ نہیں پاتے ہیں جو بھی مل جائے اللہ کا شکر ہے تو یہ سب جو نعمت ہمیں اور آپ کو ملی ہوئی ہے یہ صرف اللہ کی توفیق سے ہے رمضان کا مہینہ کیسے گزارنا ہے ہمیں اور آپ کو اس کی تیاری کرنی پڑے گی اور ابھی سے ذہن کو تیار کر لیجیے رمضان کا مہینہ صرف کھانے پینے کا مہینہ نہیں ہے بلکہ رمضان کا مہینہ نیکیاں جمع کرنے کا مہینہ ہے تو جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو کچھ لوگ بڑے خوش ہوتے ہیں الحمدللہ
मेहमान जो आने वाला है, और जब मेहमान आए और बड़ा कोई मेहमान आए उसकी तैयारी हम और आप उसी हिसाब से करते हैं। तो ये रमज़ान का महीना हमें और आपको मिलने वाला है, इसलिए अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए। कुछ भाई पिछले रमज़ान में हमारे साथ थे लेकिन इस रमज़ान में हमारे साथ हो कि ना हो नहीं है, इसलिए मेरे भाई हो एक बड़ा मेहमान है तो उस मेहमान के लिए तैयारी वैसे ही करें। कुछ लोग ऐसे हैं रमज़ान का महीना जब आता है तो वो टेंशन में आ जाते हैं, काहे भाई वो इसलिए अरे सबके सामने खाने को नहीं मिलेगा, इसलिए आप देखिएगा होटलों में पर्दे लगा दिए गए हैं, वो भी काला पर्दा और लाल पर्दा, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, अल्लाह से पर्दा ही नहीं इंसानों से पर्दा, इसलिए अच्छा है पर्दे को फाड़ दीजिए, इसलिए अच्छा है कि पर्दे को फाड़ दीजिए, रख के फायदा क्या है। और याद रखिएगा जो भी मुस्लिम होटल वाला दिन में होटल खोलता है उसके होटल की बरकत को अल्लाह छीन लेते हैं, और मगरिब में खोलता है तो कुछ घंटे ही में पूरे दिन की बरकत अल्लाह दे देते हैं। हम लोगों को बरकत चाहिए या कसरत चाहिए भाई, ज्यादा चाहिए या बरकत चाहिए, बोलिए आए बरकत ना, और बरकत में आप दो घंटे भी दुकान खोलेंगे तो दिन भर का वसूल। यह रमजान का महीना है, नेकियों का महीना है, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है मुस्लिम महल्लों में होटलें खुली रहे और उलमा का रद्द अमल ना हो, जाके बदना कराए सलाम अलैकुम भैया, दादा सलाम अलैकुम, चाचा सलाम अलैकुम, अरे बंद कर दीजिए दिन में, रात में तो खा ही लेंगे, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। मेरे भाइयों ये रमजान का महीना है, सवाल ये पैदा होता है कि रमजान के महीने में शैतान बांध दिया गया है तो ये लोग खाते क्यों हैं, पीते क्यों हैं, होटल में जाते क्यों हैं, इसका जवाब क्या हो सकता है। पहले वो हदीस लेते हैं, सुनन इब्न माजा किताब सियाम हदीस नंबर 1642, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इदा कानत अव्वल लैलतिन मिन रमजान सुफिदत शयातीन व मरदतुल जिन وغلقت ابواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت ابواب الجنه فلم يغلق منها باب ونادى مناد يا باغي الخير اقبل ويا باغي الشر اقصر ولله وتقاء من النار وذلك في كل ليله। रमजान की जब पहली रात आती है तो सरकश शैतानों को जिन्नातों को बांध दिया जाता है, तो जब सब बंध गए तो ये खाते कैसे हैं, उसका एक ही जवाब है, देख लीजिए पंखा, पंखे की तरफ देखिए, ये पंखा है, जब हम और आप बटन चालू करते हैं तो पंखा फौरन चालू हो जाता है, होता कि नहीं होता, हो जाता, लेकिन जब हम और आप पंखे का बटन बंद करते हैं तो क्या फौरन बंद होता, नहीं होता, वो थोड़ा देर हिलते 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 हु करते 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 तब बंद होता। वैसे ही हालत हमारी और आपकी है, 11 महीना खा के इतने ये हो गए कि ये दिल वाला जो नफ्स शैतान है, वो नफ्स वो जो शैतान है दिल वाला, वो भी एक महीने में दूसरा शेर बधा हुआ है सब, फिर भी ये हम लोगों को हरा देता, क्यों, वो पंखा फौरन बंद नहीं होता, तो जब तक बंद होगा उस वक्त तक महीना ही निकल जाएगा, है कि नहीं है। लेकिन ऐसे लोगों को बोलिए कि भाई साहब आप रोजा काहे नहीं, अरे भाई हम मुसलमान हैं रोजा काहे नहीं रखे, मुसलमान है काहे नहीं रखे, चाचा दादा भैया पान खा रहे हैं रोजा काहे नहीं रखे, जुखाम हो गया है, जुखाम हो गया है तो रोजा नहीं रखेगा, अच्छा मेरे भाई वान तसूमु खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 184, रोजा रखना तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानते हो। तो ये रमजान का महीना मिला हुआ है, हम और आप अल्लाह का शुक्र अदा करें। पूरे कुरान मजीद में सिर्फ रमज़ान का महीना ही एक ऐसा है जिसका नाम कुरान में आया है, रमज़ान का महीना कुरान के इस्तकबाल का महीना है क्योंकि अल्लाह ताला ने हम लोगों को कुरान दिया है। अब सवाल एक ये पैदा होता है हम लोगों के दरमियान, एक बात और फैलती है कि रमज़ान का महीना पहला 10 दिन रहमत का, बीच वाला 10 दिन गुनाहों से माफ़ी का, और आखिरी का 10 दिन जहन्नम से आज़ादी का है, बहुत मशहूर है। हमारे यहाँ एक चीज़ और भी मशहूर है, वो क्या, इस महीने में सुन्नत का सवाब फ़र्ज के बराबर और एक फ़र्ज का सवाब 70 फ़र्ज के बराबर,
है कि नहीं, बहुत मशहूर है, मौलाना साहब, खतीब साहब, मौली साहब, फिर अखबार साहब भी बोलते रहते हैं। पहला 10 दिन चल रहा है रहमत का, मिश्कात शरीफ की हदीस है किताब उस में, हदीस नंबर 1965, अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह कहते हैं हदीस नंबर 871 में मुनकर, ये सही रिवायत नहीं है। क्यों? अब हम उसको गौर करते हैं। हर नेकी को बोलते हैं अगर हम फर्ज करेंगे तो 70 मिलेगा। 70 चाहिए या 700 चाहिए? 70 चाहिए या 700 चाहिए? तो आप बोलिएगा 700, मैं बोलूंगा 700 भी नहीं चाहिए। तो एक हदीस पढ़ देता हूं। तो हमारे दिमाग में जो है ना नेकी 70, इसलिए रमजान में बहुत सारे लोग नेकी बहुत करते, जैसे रोजा रख लिया तो 70, इसलिए कुछ लोग जकात भी देते तो बोले 70 जकात का सवाब मिलेगा, उमरा करने जाते 70 उमरे का सवाब मिलेगा, एक सुन्नत पढ़ फर्ज का सवाब मिलेगा। मेरे भाई हो, अगर हम और आप 70 के चक्कर में हैं तो हम और आप घाटे में हैं। सुन लीजिए, सही मुस्लिम किताब सियाम हदीस नंबर 1151, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लु अमल इब्न आदम युज़ाफ अलहसनत वशरु अमसालिहा इला 700 ज़िफ, قال الله عز وجل الا الصوف انه لي وانا اجزي به। आदम के बेटे का हर अमल बढ़ रहा है, 10 गुना से 700 गुना तक जाता है, तो 70 चाहिए या 700 चाहिए, एक नुक्ता लगाना है। तो अब यह हदीस कहती है कि 700 सवाब मिल रहा है, लेकिन आगे अल्लाह ने फरमाया यह हदीस कुदसी है, रोजा मेरे लिए, मैं ही इसका बदला दूंगा, रोजे के लिए कोई तराजू नहीं है, तो न 70 न 700 बल्कि बेहिसाब। तो हमको बेहिसाब चाहिए या 70 चाहिए या 700 चाहिए, बोलिए। 70 भी नहीं चाहिए, 700 भी नहीं चाहिए, बल्कि बेहिसाब चाहिए, और रोजे के लिए कोई तराजू नहीं है, रोजे को तौलने के लिए कोई तराजू नहीं है, जिस तरह सबर को तौलने के लिए कोई तराजू नहीं है, रोजे को भी तौलने के लिए कोई तराजू नहीं है। और जब तराजू है ही नहीं तो कितना मिलेगा कोई जान सकता? जब तराजू है ही नहीं तो कितना मिलेगा कोई जान सकता? तो जब हम और आप ऐसा सोचेंगे तभी तो तैयारी करेंगे। इसलिए मेरे भाई हो, ये सोचना बहुत जरूरी। और जो लोग रोजा रखते हैं उनको कौन से दरवाजे से जन्नत में दाखिल किया जाएगा? रैयान। क्या नाम है उसका? रैयान। आइए, आजकल हम और आप एक चीज बहुत मशहूर किए हुए हैं, हाजी साहब। हाजी साहब के लिए कौन सा दरवाजा है? अरे भाई, हाजी साहब के लिए कौन सा दरवाजा है जन्नत का? है हाजी साहब, नमाजी साहब, रोजादार साहब, कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तौहीदी साहब, नमाज पढ़ रहे हैं, नमाजी साहब आ रहे हैं, रोजा रखे हुए रोजादार साहब आ रहे हैं, जकात अदा कर रहे हैं, जकाती साहब आ रहे हैं, सिर्फ हाजी साहब का है? सिर्फ हाजी साहब का है? मेरे भाई, वो हाजी साहब के लिए कौन सा स्पेशल दरवाजा मुझे नहीं पता, लेकिन रोजादार के लिए एक दरवाजा जिसका नाम है रैयान। तो कितना अहम महीना मिलने वाला है हमें और आपको, इसलिए अल्लाह का शुक्र अदा करें ये महीना आ रहा है। पहले से जरा तैयारी कर लीजिए। तैयारी क्या? शॉपिंग वगैरह पहले कर लेने का, खजूर वगैरह ले आने का, फिर दाल चावल जो लगेगा पहले ही ला के रख दीजिए, क्योंकि रमजान में नेकी जमा करना। कैसे? कुरान की तिलावत होगी, नफिल नमाज होगी, फिर इसी तरीके से रोजा रखना है, पूरी तैयारी करना है, फिर इसी तरीके से विरत भी करते रहना है, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, चलते फिरते उठते बैठते पढ़ते रहना है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाला आले मोहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम वाला आले इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मोहम्मद वाला आले मोहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम वाला आले इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। चलते फिरते उठते बैठते पढ़ते रहिए रमजान के महीने में। तो मेरे भाइयों, जब हम और आप फ्री रहेंगे तो सही रहेगा। टाइम टेबल बना लीजिए कि भाई दुकान पहले खोलते थे दिन में 12 बजे, हमारी और आपकी दुकान कब खुलती है? अभी दिन में 12 बजे। बबुआ ने सही कहा, क्यों? सुबह से लेकर 12 बजे तक सोते रहते। जब बरकत बढ़ती है तो हम सोते हैं, और जब बरकत का दरवाजा बंद हो जाता है तो दुकान खोलते, तो दुकान में बरकत आएगी? टाइम टेबल रमजान का आपको चेंज करना पड़ेगा।
रमजान का महीना वो जो हमें और आपको मिला हुआ है उसमें क्या क्या करेंगे हम और आप। चलिए, कुछ भाई ऐसे भी हैं रोजा तो रखते हैं लेकिन नमाजें नहीं पढ़ते हैं। ये क्या है भाई, पहले नमाज या पहले रोजा? पहले नमाज, पहले नमाज फिर रोजा। बैन रजुली व बैन शिर्की वल कुफरी तरकुस सलाह, सही मुस्लिम किताबुल ईमान हदीस नंबर 82 के बंदे के दरमियान और कुफर और शिर्क के दरमियान फर्क करने वाली चीज नमाज है। रमजान का महीना आ रहा है, अब ऐसा नहीं होना चाहिए एक महीना फुल और 11 महीना गुल, नजर ही नहीं आएंगे। ऐसा बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए कि शुरू शुरू में पहले दिन मस्जिद में इतनी भीड़ लग गई कि जो असली नमाजी हैं वो बेचारे नकली हो गए और जो नकली हैं वो असली हो गए। माशाल्लाह पहला जुमा खूब अच्छे तरीके से, उसके बाद बीच में सब गायब, उसके बाद अखीर वाला जुमा पढ़ने आएंगे। क्यों मलिजा? अरे मलिजा सुनिए ना, पहला रख लिए बीच वाला गायब हो गया, अखीर वाला रख लिए, दोनों को सटा देंगे। जब सटा देंगे तो सब हो ही जाएगा। अलविदाई जुमा, कभी अलविदा मत कहना। आज हमारी और आपकी नमाज क्या है? 8 की खाट की 360 की, 8 वाली, 8 वाली जुमा की नमाज, खाट वाली जनाजे की नमाज, 360 वाली ईद और बकरीद की नमाज। अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। मेरे भाइयों, मुसलमान पंच वक्ता नमाजी होता है और नमाज किसी भी हालत में माफ नहीं है, जंग के मैदान में माफ नहीं है, रूह निकलने से पहले पहले तक माफ नहीं है, तो कैसे माफी हो? अरे मौली साहब, जब बूढ़े होंगे तो सुधर जाएंगे, जब मस्जिद के मुतवल्ली बन जाएंगे तो मुसल्ली भी हो जाएंगे, ऐसा नहीं चलेगा। एक हज पढ़ के आ जाएंगे तो पूरा पाप धुल जाएगा और अल्हम्दुलिल्लाह नमाजी हो जाएंगे। मेरे भाइयों, धोखा है, धोखा है। कुछ लोग बूढ़े होने तक जिंदा रहेंगे, किसने कहा है? नेक अमल की तौफीक मिलेगी, किसने कहा है? तौबा इस्तिग़फ़ार अभी से कर लीजिए, रमजान का इंतजार नहीं। जो नमाज खत्म, अल्लाह के दरबार में झुक जाइए, क्योंकि कल क़यामत के दिन पहला सवाल नमाज के बारे में होगा। इसलिए पहले नमाज फिर रोज़ा, ये तैयारी करना है, टाइम टेबल बना लेना, मसले मसाइल पूछते रहना है, मसले मसाइल। अरे मौली साहब, इफ्तारी के लिए क्या करना चाहिए, सहरी के लिए क्या करना चाहिए? आजकल माशाल्लाह सहरी पार्टी नहीं होती लेकिन इफ्तार पार्टी बहुत होती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। सुन्नत तिर्मिज़ी किताब उस्सौम हदीस नंबर 871, मन फत्तर सौइमन कान लहु मिस्लु अजरि गैर अन्नहु ला यन्क़ुसु मिन अजरि सौइमि शैय्या। जिसने किसी को इफ्तारी कराई, रोजादार को, जो रोजा नहीं है उसको नहीं, इसलिए कहा गया मन फत्तर सौइमन, जिसने रोजादार को इफ्तारी कराई। आज जो सरकारी इफ्तार पार्टी होती है इल्ला माशा अल्लाह, उसमें रोजादार को बुलाया जाता है या जो रोजे से नहीं उनको बुलाया जाता है, और वो लोग सूरज डूबने से पहले ही खाने लगते हैं। इफ्तार पार्टी नहीं, इफ्तार पार्टी को सियासी पार्टी मत बनाइए, कभी नमाज पार्टी भी तो कीजिए। नमाज पार्टी कब होगी? आइए आइए, नमाज पढ़ने के लिए आइए। रोजादार को इफ्तारी कराना है, हदीस में आया जिसने रोजादार को इफ्तारी कराई, पगड़ी बांधने के लिए नहीं, फोटो खींचने के लिए नहीं, अखबार में देने के लिए नहीं, माशाल्लाह खाइए खाइए इफ्तारी, खजूर खाइए खाइए ना खजूर। अरे रोजादार के मुंह में डालना या जो रोजा नहीं उसके मुंह में डालना है फोटो खींचने के लिए? भाईचारा, इफ्तार पार्टी में भाईचारा है, नमाज में नहीं भाईचारा है। मेरे भाइयों, अल्लाह के वास्ते मजाक ना बनाइए। हाँ, अगर सामने वाला हमको इफ्तारी के लिए बुला रहा है तो हम जा सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं। इसमें एक मसला ये भी निकला, हमारे घर की माए बहनें जो हमारे लिए इफ्तारी बना रही हैं और बेचारी तो जोहर ही से लग जाती है और रात में एकदम अखीर में वो सोती है बर्तन साफ करके। टाइम कहाँ मिलेगा इबादत का, कुरान पढ़ने का, क्योंकि जोहरी से आइटम्स बनाने हैं। चलिए, मोमिन की सहरी कैसी होनी चाहिए अभी से तैयारी कर लीजिए। ये मौली साहब तो ऐसे आ गए कि रोटी और बूटी और पाया सब छोड़वा ही देंगे। सहरी में हम और आप इतना ज्यादा दवा लेते हैं,
डकार पर डकार पूरे दिन परेशान रहते हैं कि नहीं, खूब दवा के खा लेते। आइए हदीस में देखते हैं कि बेहतरीन शहरी कौन सी है। सुनना भी था किताब श्याम, हदीस नंबर बहुत आसान है 2345, हदीस नंबर 2345। नेम सहूरुल मोमिन अत्तम्र, मोमिन आदमी की बेहतरीन शहरी खजूर है। अल्लाह मौली साहब, बेहतरीन शहरी खजूर है तब तो दिन भर भूखे मर जाएंगे। मेरे भाइयों कभी प्रैक्टिस करके देखिए, 3 खजूर 5 खजूर 7 खजूर 9 खजूर खा के देखिए, आपकी सेहत सही रहेगी, ढिकार पर ढिकार नहीं आएगी। फिल्मी दुनिया के हीरो हीरोइन ये लोग रोजा रखते हैं सेहत बनाने के लिए, हम और आप रोजा रखते हैं अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर अमल करने के लिए। सेहत तो बनती ही है, चर्बी तो पिघलती ही है, लेकिन मोमिन की बेहतरीन शहरी खजूर है, इस पर कभी अमल करके देखिए। बेहतरीन खजूर ले आइए, उस पर अमल शुरू, तैयारी कर लीजिए। रमजान का महीना आ रहा है, अच्छी से खजूर ला के रख लीजिए ताकि रमजान भर टेंशन में ना रहे। बेहतरीन ला के रख लीजिए और सबकी तैयारी। रमजान का महीना हमें और आपको मिलने वाला है और रमजान का महीना आने वाला है, छोटे छोटे बच्चों को भी प्रैक्टिस कराइए। बेटा आपने रोजा रखना, बेटी आपने रोजा रखना, बाबू कुरान आप इतना पढ़ेंगे, देखते हैं कौन कुरान कितना खत्म करता है, पूरे रमजान में कितना होगा, किसकी तैयारी कितनी है, कौन कौन रोजा रखेगा, अब इसकी फोटो हम खींचेंगे अखबार वाले को देंगे और आखिर में हार पहना देंगे, बउआ ने रोजा रखा है कि नहीं। सही मुस्लिम किताब सियाम हदीस नंबर 1136। रुबै बिन्त मौविस कहती है इसमें माँ का रोल सबसे ज्यादा है, माँ अगर मेहनत करेगी तो बच्चे अच्छे बन सकते हैं, माँ का बड़ा रोल होता है। अब्बा तो बाहर कमा रहे हैं, माँ। रुबै बिन्त मौविस कहती है रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कि जब आशूरा का मुहर्रम वाला रोजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, यह रमजान के रोजे से पहले की बात है जब यह फर्ज नहीं हुआ था, कहा सब लोग रोजा रखे, वो खुद कहती है फकुन्ना बाद ज़ालिक नसूमहु व नसव्वु सिबयानन सिगारा मिन्हु इंशाअल्लाह व नज़हबु इल मस्जिद, के हम रोजा रखते और छोटे छोटे बच्चों को रोजा रखाते और उन्हें मस्जिद लेकर आते और साथ में खिलौना भी लेकर आते। इसलिए देखिएगा जब बच्चा रोजा रखता है तो हमें और आपको खुशी होती, माशाल्लाह रख रहा, फिर वो आखिर वक्त में रोने लगता, मम्मी मम्मी अम्मी, तो अम्मी को चाहिए खिलौना दे, बेटा अब इफ्तारी का वक्त आने वाला है, मम्मी आज मैं पूरा खा जाऊंगा, ये भी खा जाऊंगा, ये भी खा जाऊंगा, ये भी खा जाऊंगा, और 10 तरीके का आइटम सामने रखा जाता, बेटा तू सब खा जाना लेकिन इफ्तारी तक रहा। लेकिन एक बात और कह दूं, कितने लोग ऐसे हैं जो अपनी बेटी को जिनकी शादी रमजान के बाद होने वाली है रोजा नहीं रखाते, बिटिया अगर रोजा रखेगी तो कमजोर ना हो जाएगी, और जिनके लड़के बाहर कमा रहे हैं सऊदी अरब में, अरे रोजा रखेगा, एक तो इतनी मेहनत से कमा रहा है। कितने माँ बाप ही ऐसे हैं जो अपने बच्चे को खुद ही रोजा नहीं रखने देते, चलेगा काम? मेरे भाई हो, छोटे बच्चों के लिए प्रैक्टिस अभी से कराएंगे तो उसका फायदा बहुत ज्यादा है। हमें और आपको तैयारी करनी है, कैसी तैयारी? इफ्तारी की तैयारी, सेहरी की तैयारी, कुरान पढ़ने की तैयारी। कुरान का महीना आ रहा है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रमजान में एक मरतबा जिब्रील अमीन के साथ कुरान पढ़ते और पढ़ाते, सुनते और सुनाते, और जब आखिरी साल था जब दुनिया से गुजरे तो 2 मरतबा ऐसा किया। तो हम और आप कम से कम एक बार तो कुरान पढ़ लें, आंख से खोल के पढ़िए ताकि कल क्यामत के दिन ये आंख गवाही दे। अब कुछ बहनों के लिए तो मसला होगा क्योंकि वो महीने का है उनका कुछ दिन तक, तो कम से कम वो मोबाइल फोन में, क्योंकि मोबाइल में तो ऐसा छूने का नहीं, उसके अंदर वो देख के भी पढ़ सकती, तिलावत कर सकती, लेकिन हाथ से छूने का मसला है। अगर वो नापाकी की हालत में है तो उनको रोजा नहीं रखना है, तो उस वक्त भी वो सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर का विरत करती रहें और खाना बनाती रहें, तो सवाबी सवाब का काम है। तो मेरे भाई ये कुरान का महीना है। कितने भाई ऐसे बोलेंगे, अरे मौली साहब मुझको कुरान पढ़ना नहीं आता। अच्छा, कुरान पढ़ना नहीं आता,
अभी लॉकडाउन में मेरे एक उस्ताद जिनका नाम है शेख मंसूरुद्दीन उमरी मदनी, 55 साल की उम्र में कुरान के हाफिज हो गए हैं। कितने साल की उम्र में? 55। अब कितने लोग बोलेंगे, अरे मौली साहब ये तो मैं नहीं कर सकता। अगर हम और आप ठान लें कि मुझे कुरान सीखना है तो आप 30 दिन में आराम से कुरान सीख जाएंगे, आराम से सीख जाएंगे। शेख मोहसिन अल अब्बास जो मस्जिद नबवी के मुदर्रिस हैं, उनसे पूछा गया क्या 50 साल की उम्र में हाफिज बन सकते क्या? बोले हाँ। बोले मैं भी उन्हीं में से हूं जिन्होंने 50 साल की उम्र में कुरान करीम हिफ्ज कर लिया है। मैं चमड़ा बाजार लेडीज मस्जिद के जिम्मेदारों से, मुतवल्ली साहब से अपील करता हूं कि रमजान के महीने में 50 साल की उम्र वालों के लिए आप मस्जिद में इंतजाम कीजिए। और पहले तो मैं आपसे ही आग्रह करूंगा कि बिस्मिल्लाह आप ही से हो जाए, अगर नहीं है तो इंशाल्लाह। तो बोलिए 50 साल की उम्र में। इतना ही नहीं, मां बहनों से भी कहता हूं आप भी कुरान की हाफिजा हो सकती है। पड़ोसी मुल्क का वाकया है, नाम बिल्कुल नहीं लूंगा, एक मुफ्ती साहब मदनी साहब, उनकी वाइफ का मसला है। मेरे भाइयों, अपनी बेटी ऐसे आदमी को दीजिए जो आपकी बेटी की इज्जत करे। आज हम और आप अपनी बेटी नोट वाले को देते हैं, वोट वाले को देते हैं, मौलवी को कौन देता है? मौलवी को देते हैं? पैसा नहीं, बेटिया को देंगे कहां, गाड़ी बंगला नहीं। सुन लीजिए, एक वाकया सुनाना चाह रहा हूं मां बहनों के लिए। क्या मसला है? बेटा, ससुर जी ने कहा बेटे मेरी ये बेटी 18 पारे की हाफिजा है, 18 पारा हिफ्ज कर लिया है, 12 पारे आपको याद कराना, यही दैन मोहर है। मोहर क्या है? सच्चा वाक्य सुना रहा हूं। 12 पारे आपने मेरी बेटी को याद करा देना ताकि वो कुरान की हाफिजा हो जाए, यही दैन मोहर है। अब्बू जान अच्छी बात है, 12 पारे हिफ्ज हो गए, करा दिए, यही दैन मोहर और वो हाफिजा बन गई। आज भी अल्लाह वाली औरत दुनिया में मौजूद है। मिसाल सुन लीजिए, अभी वो बेचारी दुनिया से चली गई है। मालूम है आपको, उस हाफिजा औरत को 10 बच्चे पैदा हुए और 10 के 10 हाफिज कुरान थे। कितने? 10 बच्चे पैदा हुए और 10 के 10 हाफिज कुरान थे। और उन 10 बच्चों को हाफिज कुरान अब्बा ने नहीं बनाया, बनाया तो किसने बनाया? अम्मी ने बनाया, माँ ने बनाया। और उस माँ ने बनाया है, माओ बहनों कान खोल के सुनो, जिस माँ ने घर के पूरे काम किए हैं, घर का पूरा काम किया और पूरा काम करने के बाद टाइम निकाला और अपने 10 बच्चों को हाफिज बना के दुनिया से चली गई। जब वो दुनिया से गई है तो उसके बाद शेख साहब मुफ्ती साहब के पास कुछ लोग आए कि दूसरी शादी कर लीजिए। सुन लीजिए जवाब, आज भी ऐसी औरत दुनिया में है। मुफ्ती साहब ने कहा मेरी वो बीवी वैसी बीवी शायद कि मुझे न मिले। आखिर आपकी बीवी में खसूसियत क्या है? अरे उसका दैन मोहर 12 पारे थे। वो बीवी ऐसी बीवी थी कि मैं बाहर कमाने के लिए रहता था, उसने आज तक मुझसे एक कपड़े के लिए भी नहीं कहा कि मेरा कपड़ा ला दो। इतना ही नहीं, बल्कि मैंने एक किताब लिखी और उस किताब को छापने में मेरी बीवी ने अपने पूरे जेवरात दे दिए। और बीवी के जेवरात में इतनी बरकत हुई कि उस किताब को पूरी दुनिया में कई बार छापा गया है। जब मैं दोबारा पैसा लेकर गया, अपनी बीवी से कहा कि गहने खरीद लो, तो उस बीवी ने जवाब दिया कि मैंने रब से सौदा कर लिया है, आपके पैसे की जरूरत। बताइए ऐसी औरत मिलेगी आज? बोल ही न रहे, मिलेगी? तो शेख साहब ने कहा कि अब ऐसी औरत कोई है तो शादी करना, वरना नहीं। मां बहनों से है, ये जेवरा किस काम आएंगे? हाँ, जो हाथ पैर दबाएगा उसी को दे देंगे, कहीं नट्टी भी दबा देगा, वही होता ही। और का मौली साहब खोल के बोलते तो बोले हंसा रहे हैं। मौली साहब ना हंसाते हैं ना फंसाते हैं, बल्कि आईना दिखा देते हैं। सही है कि नहीं?
रमजान का महीना आ रहा है, तैयारी कैसी तैयारी होनी चाहिए। उम्रे का भी महीना है ये, कौन सा महीना? उम्रे का महीना है। अल्लाह ने आपको तौफीक दिया, उम्रे के लिए निकलिए तैयारी के लिए। रमजान का महीना सबर का महीना है। रमजान का महीना ऐसा है अल्लाह के साथ कनेक्शन जोड़ने का महीना है। कोई देखे ना देखे लेकिन ऊपर वाला देख रहा है। आप एक गिलास पानी पी सकते लेकिन पीते काहे नहीं, कोई देखे ना देखे ऊपर वाला देख रहा है। जब ऐसा मजबूत कनेक्शन अल्लाह के साथ जुड़ जाए, अब उससे अच्छा इंसान कोई नहीं हो सकता। आप फौरन गुनाह को छोड़ भाई, रमजान का महीना तो बुरी आदतों को छोड़ाने का महीना है। कैसी बुरी आदत? पान, खैनी, तंबाकू, गुटखा, बीड़ी, सिगरेट, छोड़ाने का महीना है। कितने लोग सहरी के वक्त लुकमा इधर डाले और हुक्का इधर डाले, और कितने लोग इफ्तारी के वक्त भी एक खजूर मुंह में और दूसरा अंदर। अरे जब 12 घंटे आप सबर कर सकते हैं, 12 घंटे सबर कर सकते हैं, तो क्या 12 महीने सबर नहीं कर सकते? रमजान का महीना सदका और खैरात का महीना है, सिर्फ जकात का महीना नहीं, सदका और खैरात, सदका और खैरात निकालिए। अरे मौली साहब लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन में ओलमा डाउन, ज्यादा डाउन हो गए। सदका और खैरात का महीना है, निकालिए। और बेहतरीन सदका हुआ जो तकलीफ में निकले, ओहो देने का मन ही नहीं कर रहा है फिर भी निकाल दीजिए, यही है सदका और खैरात। और आप अगर निकालेंगे तो अल्लाह आपकी तकलीफ को दूर कर देगा। निकाल के तो देखिए सदका और खैरात का। अपने छोटे छोटे बच्चे को बोलिए अपने घर में वो लेकर आइए, संदूक है ना, गुच्छिया क्या बोलते हैं उसको, अरे जिसमें नोट जाते, गल्ला, गल्ला लेकर। और बेटे को बोले बेटवा 10 रुपया ले डाल, बेटी इधर आ, बाबू इधर डालिए, प्यार मोहब्बत के साथ। और रमजान के महीने में ज्यादा गुस्सा उस्सा मत होइए, लेकिन रमजान ही में बहुत गुस्सा आता है। लोग क्या बोलते हैं, मुझे रोजा लग गया है। अच्छा रोजा ही बेचारा लग जाता है, दूसरी चीज और काहे नहीं लगती भाई, बेचारा रोजा ही लगता है। कितने लोग ऐसे हैं रोजा रखे हुए गाली बक रहे, गाली गलौज दे, अरे भाई उनसे मिलना नहीं, उनको रोजा लग गया है। काहे भाई आपको रोजा लग गया है? तो पुलिस वाले के सामने जरा गुस्सा करके दिखाइए, भूत ना उतार देगा, है ना। अगर आपको गुस्सा आ रहा है तो घर ही में गुस्सा आ रहा है, पुलिस वाले के सामने गुस्सा करके दिखाइए, एक ही पैना और मारेगा डंडा तो पूरा भूत ही उतार देगा, है कि नहीं मेरे भाइयों। ये रमजान का महीना सबर का महीना। कैसा सबर? कोई खा रहा है सबर। इसलिए जब हम और आप इफ्तारी करते हैं, दुआ के लिए हाथ उठे हुए हैं, लेकिन आइटम पर भी नजर है, आज एक भी आइटम नहीं छोड़ूंगा, ये भी खा जाऊंगा, वो भी खा जाऊंगा, सिर्फ एक खजूर अंदर और एक गिलास पानी, उसके बाद सब ठंडे हो गए। अरे भाई नहीं कुछ है कि नहीं। बंदा जब खजूर उठाया, पानी जब पिया, वो जो लज्जत मिली, कल क्यामत के दिन जब रब से मुलाकात होगी, वही जो हदीस है सही मुस्लिम की, हदीस नंबर 1151, बेहतरीन मुलाकात होगी तो उस वक्त क्या हाल होगा। तो ये सब सोच के रखना बहुत जरूरी है। हम और आप जब 12 घंटे भूखे रहते हैं तो दुनिया में कितने लोग ऐसे हैं जो भूखे और प्यासे हैं, उनकी भूख और प्यास हमें समझ में आती है कि कितने लोग मर रहे हैं। इसलिए मेरे भाइयों ये रमजान का महीना सबर का महीना है, रमजान का महीना लोगों का दुख बांटने का महीना है, रमजान का महीना इतिकाफ का महीना है। अब इतिकाफ का क्या मसला होता है, माशाल्लाह अब तो नौजवान लोग भी रख लेने लगे हैं, पहले सिर्फ बुजुर्ग हजरात रखते थे, लेकिन कितने लोग ऐसे हैं कि इतिकाफ में भी बैठे मोबाइल पर खेल चालू है कि नहीं, मोबाइल पर खेल कर रहे हैं। कितने लोग ऐसे भी हैं कि रमजान के महीने में गाना भी सुन रहे हैं, सुनते कि नहीं सुनते हैं, कैसे हो पाएगा? सुनना भी दाओ किताबुल अदब, अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु निकले, आवाज आई बांसुरी की, उन्होंने कान में उंगली डाल लिया, नाफिजे का नाफिज सुन रहे हो, आज हम और आप ईयरफोन लगा लगा के सुन रहे, कभी भी नहीं सुनने का, चाहे रमजान रहे या गैर रमजान नहीं सुनने का। बोले बहुत मजा आता है। क्या मजा आता है? मजा तो दूसरे लोग लूटते हैं, आपको क्या मजा आया? आप खुद टेंशन में आ गए, कोई फायदा नहीं। कुरान सुनिए, सुकून मिलेगा, शांति मिलेगी, बिलाखिर वही
रमजान का महीना, बस एक दो बात बयान करके रुख्सत हूं, रमजान का महीना दुआओं का महीना है। एक दुआ जो हम और आप करते हैं, सुनन तिर्मिजी किताबुल अदब हदीस नंबर 35-13, शबे कदर की कौन सी दुआ है भाई? अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवन तुहिब्बुल अफ्व फाफ़ अन्नी, ऐ अल्लाह तू माफ करता है, माफी को पसंद करता है, तू मुझे माफ कर दे। जब हम और आप ये बोलते हैं शबे कदर में, तो ऊपर से आवाज आती है माफ कर दीजिए। क्या हम और आप माफ करने को तैयार हैं? कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने रिश्ते नाते को काट दिया, मुंह खुला लिया, बातचीत बंद है, सालों हो गए, या मरनी में मिलेंगे या मंगनी में मिलेंगे। अब तो मंगनी में भी कोई नहीं पूछता है, मंगनी मतलब शादी की मंगनी। पहले लोग बुलाते थे, हाथ पैर जोड़ लेते थे, माफी तलाफी हो जाती थी, अब तो माफी तलाफी नहीं। तो मंगनी में भी आप कोई नहीं पूछता, मरनी में हो सकता है लाजे शर्म आ गए कि भाई है जरा जनाजे में शरीक हो जाए, वरना दूसरा का कहेगा, ये का कहेगा उसके डर से आया है, अल्लाह के डर से नहीं आया। बाबा के जनाजे में आ जाए, भैया के जनाजे में आ जाए, चाचा के जनाजे में आ जाए, लोग का कहेंगे, रे जनाजे में तू मत आ भाई। मुर्दे के जनाजे में आना कमाल की बात नहीं है, मुर्दे के जनाजे में आना कमाल की बात नहीं है, जिंदे को जो मुर्दा बन चुका उसको सहारा देना ये कमाल की बात है। पैसे की वजह से, नोट की वजह से हमने रिश्ता नाते तोड़ रखे हैं। मेरे पास पैसा है, खाक पैसा है, और जब हॉस्पिटल में जाएंगे तो कौन आएंगे मिलने? सेठ लोग नहीं आएंगे, आपका भाई आएगा, साला आएगा, साले को बोलते हैं ना साले, बताऊंगा, साला पहले आएगा, ससुर जी आएंगे, अब्बू जी आएंगे, बहन आएगी, भाई आएंगे, चचा आएंगे, पड़ोसी आएंगे, और जब मरेंगे तो यही सब आएंगे, दोस्त नहीं आएगा, पैसा नहीं आएगा। सही है कि नहीं? बीमार होके देखिए, बीमार होके देखिए मेरे भाइयों, माफ करने का महीना है, माफ कर दीजिए। दिल में जो खुन्नस हम और आप रखे हुए उसको माफ कीजिए। आइए एक हदीस सुनाता हूं, सही मुस्लिम किताबुल बिर वसीला हदीस नंबर 2588, माना कसर सदकत मिन माल, सदका व खैरात करने से माल कम नहीं होता। वमा ज़ादल्लाहु अब्दन बिअफ्फिन इल्ला इज्जन, जो किसी को माफ कर देता है अल्लाह उसको इज्जत दे देता है। जा भाई मैंने माफ किया। हमारी लाइफ में अगर सॉरी आ जाए, भैया गलती हो गई, बड़ा इंसान है वो, आज कोर्ट में केस है, कोर्ट में केस, काचिस का केस, क्या चीज का केस, जितना केस में पैसा लगा है अगर समझौता कर लिए होते तो फायदा हो जाता। जितने की जमीन नहीं उतने से ज्यादा पैसा कहां लगा हुआ है? केस में। क्यों? अना, मैं हूं, माइन, मेरे लिए। अना ने फना कर दिया, हम सब अना को फना कर दे वरना हम सब फना हो जाएंगे। वही हो ही रहा। हम और आप अपनी आसानी को क्या देखें, हम और आप अपनी परेशानी से परेशान नहीं है, दूसरों की आसानी से परेशान है कि वो आराम से काहे है। काहे भाई, अल्लाह ने रखा है, अल्लाह ने रखा है। माफ करना सीखिए, जो माफ कर देता है अल्लाह उसको इज्जत दे देता है। हदीस का तीसरा नंबर, वमा तवाज़ा अहदुल्लाह इल्ला रफ़ाहुल्लाह, जो अल्लाह के लिए झुकता है अल्लाह उसको उठा लेता है। अल्लाह के लिए झुकना सीखिए, झुकना, अकड़ना नहीं। जो अकड़ता है वो पकड़ में आ जाता है, जो झुकता है वो उड़ जाता है। आपके पास लोग आएंगे, घुस, ओहो समझौता कर लिए, मौज की लड़ाई है ये, मौज की लड़ाई नहीं, दाढ़ी की लड़ाई लड़िए, मौज वाली लड़ाई लड़िएगा तो कभी भी कामयाब नहीं हो सकते मेरे भाइयों। इसलिए माफ करना सीखेंगे, माफी वाला महीना आ रहा है। जब हम और आप कहते हैं अल्लाह तू माफ करता है, माफी को पसंद करता है, मुझे माफ कर दे, तो अल्लाह कहते हैं पहले अपने अपने लोगों को तो माफ करो। ये सीने में जो कीना रखे हुए हम और आप, कीना, कपट, तू 5 साल पहले क्या बोला था, अरे क्या बोला था, उसको हटाइए ना भाई। ये पूरा सर में बोझ लेकर काहे घूम रहे हैं, हटा दीजिए। अरे कुछ डिलीट मारिए, यहां से शांति मिलेगी। जा भाई जा, जा, मैंने माफ, जो माफ कर देता है अल्लाह उसकी इज्जत को बढ़ा देता है।
इसलिए मेरे भाइयों, जिनके भी ताल्लुकात खराब है, रमजान का महीना आ रहा है, उससे पहले पहले ताल्लुकात को सुधार लीजिए। एक हो जाइए, सब पैसे का खेल है। जो ना करे बाबू भैया वो करे रुपया। सबसे बड़ा है पैसा पीर, ना बाबू ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। अरे रुपया है तो धमाल है, वरना सब कंगाल है। पैसा किसी का नहीं हुआ है, किसी का न हुआ है न होगा, सब धरा का धरा रह जाएगा। मेरे भाई, और रमजान का महीना आ रहा है, तैयारी हमारी ऐसी हो कि आखिरी अशरा, या आखिरी बात, आखिरी 10 दिन शॉपिंग के लिए नहीं। हमारे और आपके आखिरी 10 दिन किसमें गुजर रहे हैं? शॉपिंग में। दुकानें खुली हुई है, भैया थक गए। अरे थक गए, कहाँ जा रहे हैं? कपड़ा लाने जा रहे हैं। कहा पूरा, माँ बहनों को भी देख लीजिए, रेला है, ठेला है, मेला है, रेला है, ठेला है, मेला है। ईद की शॉपिंग, ईद की शॉपिंग, ईद की शॉपिंग, खूब दबा दबा के पैसा ले रहा। और रमजान में तो कुछ लोग भाव बढ़ा देते हैं, भाव बढ़ाएगा बरकत घटा लेगा। आखिरी 10 दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत तैयारी करते, यह आखिरी बात है। सही बुखारी किताब फजल लैलतुल कद्र हदीस नंबर 2042, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दखल अशर शद्द में ज़रहु अहया लैलहु व अयक़ज़ा अहलहु, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी 10 दिन जब दाखिल होता तो कमर कस लेते। आज हमारी और आपकी कमर ही ढीली हो जाती है आखिरी 10 दिन में, सुस्ता आ रहे हैं। अरे थक गए मौली साहब, चाय पर चाय चल रही है, थके नहीं। नुक्कड़ पर बैठे चाय पी रहे, थके नहीं। कमर थक गई, पैर हाथ दुख गया, दुख गया। सलफ सालहीन कैसे थे, रात रात भर खड़े हुए हैं। अल्लाहु अकबर। मेरे भाई, तरावी का अहतमाम, कमर कस लीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कस लेते, पूरी रात जागते नेक काम में। हम और आप भी जागते हैं मोबाइल में। फजर के बाद सेहरी खा लिए, बगैर नमाज पढ़े सो रहे हैं। अब 12 बजे उठेंगे या फिर आराम से असर तक उठेंगे और फिर इफ्तारी इफ्तारी लाएंगे और ख़त्म, फिर चालू नुक्कड़ पे। मेरे भाइयों, नेक काम में लगाइए जो भी वक्त मिला हुआ है। वाय अहल, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों को भी जगाते नेक काम में, घर वालों, क्योंकि जब घर पे रहेंगे, सबको जगाते रहेंगे, बोलते रहेंगे, तो इस तरीके से ज़रा तरबियत उनकी होती रहेगी। तो ये रमज़ान का महीना जो हमें और आपको मिला हुआ है, टाइम टेबल बना लीजिए, तैयारी पहले कर लीजिए, खरीदारी पहले कर लीजिए, शॉपिंग पहले कर लीजिए, ताकि नेकी जमा करें। नेकी कैसे जमा होगी? कुरान की तिलावत होगी, नमाज पढ़ेंगे, फिर इसी तरह तरावी पढ़ेंगे, कुरान में लगे रहेंगे, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर का विरत करेंगे, दुआ करते रहेंगे, दुआ, क्योंकि ये दुआ का महीना, दुआ, छोटी छोटी दुआएँ याद कर लीजिए, इफ्तारी की दुआ याद कर लीजिए, ये सब दुआएँ याद कीजिए पहले से, और रमज़ान का टाइम टेबल ले लीजिए, फिर उलमा से पूछ लीजिए, और कुछ भी मसला पेश आए फौरन पूछ लीजिए, मौली साहब ये मसला ऐसा बताइए, तो उससे क्या रहेगा, ज़रा फ़ायदा रहेगा। बहुत सारी बातें आपसे करनी थी, बस ये चंद बातें मैंने आपके सामने रखी, दिलों को साफ कर लीजिए, साफ करने का, गले मिल जाइए, बस हो गया, चंद दिन की ज़िंदगी है, फिर दुनिया से चले जाएँगे। इंशाअल्लाह किसी और मुनासिबत से फिर आपसे गुफ्तगू होगी। आज वैसे भी जुमा का दिन था, जुमा में अल्हम्दुलिल्लाह हम और आप हाजिर हैं, अभी भी काफ़ी तादाद में हाजिर हैं। फिर हम फिर आपसे मिलेंगे, मुलाकात करेंगे इंशाअल्लाह किसी और मुनासिबत से। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह जिन लोगों ने यह मजलिस सजाई है उनके मीज़ान हसनात में जगह दे दे, अल्लाह उनकी इन मेहनत को कबूल फरमा ले। जो बीमार हैं अल्लाह शिफाए कामिल आजिल अता फरमा, जो परेशान हाल हैं अल्लाह उनकी परेशानी को दूर कर दे, जो बे औलाद हैं अल्लाह उनको औलाद नसीब फरमा, जिनका कारोबार ठप हो गया अल्लाह दोबारा उठा दे, हमारे भारत के अंदर अल्लाह अमन व शांति की जो फ़ज़ा उसको तो कायम रख, हम लोगों के दिलों में आपस में प्यार मोहब्बत पैदा कर दे, किताब सुन्नत पर चलने की तौफीक दे, बिदात व खुराफात से दूर रख। कुछ बातें इधर उधर हो गई उसको छोड़ दीजिए, जो बातें अल्लाह के तौफीक से अल्लाह उसको कबूल फरमा ले। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।